डे 1। क्या मतलब सुबह हो गई? तो अभी बज रहे हैं सुबह के 5 और मौसम तो ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा है। अरे यार, ये चाबी कहाँ चले गई? अच्छा, यहाँ हो। क्या? तो निकालते हैं अभी अपने धन्नों को, फिर करते हैं कॉल स्टार्ट। अरे यार, ये चाय का नशा और इसके नशे अलग। जल्दी जल्दी फ्री की चाय पी लेता हूँ। साला कुत्ता है कि भालू, काट ले तो आधा किलो मांस निकल जाए। अरे बेटा कालू जी दादी। बेटा नंदू, हॉस्पिटल के सामने खड़े होकर फूफू कर रहे। बीबी बीमार। अबे क्या घुसा लिया कान में? तेरे को तो ऐसा धक धक हो रहा है। तो अब लगी है जोरों की भूख। फिर खाया हमने ए वाला। मंजिल को कर जिया तो क्या जिया। पेट पूजा के बाद फिर हम निकल गए अपनी मंजिल की ओर। अरे लड़के लोग घुस गए हैं, बंदे लोग को कॉल कर दे। फिर हम पहुंच गए दोस्त के बर्थडे में फ्री का खाना खाने। पहले इन लोगों को हराम की खाने की आदत पड़ने दो। और ये रही आज की तस्वीर।